नमस्कार, मैं गालिब सिद्दीकी। आप देख रहे हैं एवीएन न्यूज चैनल। बड़कागांव प्रखंड के आंगो पंचायत अंतर्गत बरतुआ खेल मैदान में चतुर्थ खासी फुटबॉल टूर्नामेंट का फाइनल प्रतियोगिता संपन्न हुआ। प्रतियोगिता का आयोजन की अध्यक्षता मना उरांव एवं मंच संचालन सुशील टुप्पो ने किया। फाइनल प्रतियोगिता के मुख्य अतिथि बड़कागांव विधायक अंबा प्रसाद और विशिष्ट अतिथि बड़कागांव पूर्वी जिला परिषद प्रतिनिधि दीपक करमाली और आंगो पंचायत समिति सदस्य प्रतिनिधि मुनीश्वर गंजू थे। प्रतियोगिता के फाइनल मुकाबले में खिलाड़ियों को संबोधित करते हुए मुख्य अतिथि अंबा प्रसाद ने कहा कि खेल से बच्चों का सर्वांगीण विकास होता है। बच्चे शारीरिक एवं मानसिक रूप से मजबूत होते हैं। हमें क्षेत्र में समय समय पर फुटबॉल प्रतियोगिता के साथ साथ क्रिकेट, कबड्डी, वॉलीबॉल आदि खेलों का आयोजन करते रहना चाहिए ताकि ऐसे आयोजन करके बच्चों के अंदर छुपी हुई प्रतिभा को बाहर निकाला जा सके। वहीं खेल समिति के द्वारा विधायक की मांग की गई कि बरतुआ फुटबॉल ग्राउंड का समतलीकरण किया जाए, जिस पर विधायक ने कहा कि जल्द ही इसका समतलीकरण कराया जाएगा। बताते चलें कि इस प्रतियोगिता में लड़के एवं लड़कियों का कुल 38 टीमों ने भाग लिया था। प्रतियोगिता के फाइनल मुकाबले में लड़कियों की ओर से चेलंग डाक की टीम ने प्रथम स्थान लाकर कब्जा जमाते हुए बाजी मारी। लड़कों की ओर से भुरकुंडवा की टीम ने प्रतियोगिता जीती। खेल में प्रथम, द्वितीय, तृतीय और चतुर्थ स्थान लाने वाले प्रतिभागियों को शील्ड, मेडल, खस्सी एवं नकद पुरस्कार देकर सम्मानित किया गया। कार्यक्रम में मुख्य रूप से गणग्रेस प्रखंड अध्यक्ष विशेश्वर नाथ चौबे, जीप सदस्य प्रतिनिधि दीपक करमाली, पंचायत प्रतिनिधि मुनीश्वर गंजू, समाजसेवी रमेश सिंह भोक्ता, विमल टुड्डू, शमशेर आलम के साथ कई लोग उपस्थित थे।